बढ़िया होंगे, बढ़िया ही रहना है। तो गाइस आज की वीडियो में हम आ रखे हैं माइनक्राफ्ट के एक सर्वर लाइव बोट में, जिसमें हम कुछ अच्छा खेलने वाले हैं। ये खेल रखा है, हम आपके लिए एक सरप्राइज़ लाए। सरप्राइज़ क्या ही बोलेंगे हम, मतलब नॉर्मल वर्ल्ड में जाएंगे। इसमें मैंने थोड़ी सी प्रोग्रेस की है, मतलब मेरे 3-4 दिन पहले ही लॉगिन हुआ है और 2-3 दिन से मैं खेल रहा हूँ। तो इसके अंदर चल के मैं आपको दिखाऊंगा क्या हो रहा है हमारे साथ। तो भाई ये हम आ चुके हैं। तो मेरे पे ये चीज़ें हैं। बेसिकली मैं आपको बताता हूँ, मैं स्टीक खाता नहीं हूँ, पर इधर खाने की कमी है तो मैं ये भी ले रहा हूँ। तो अभी मैं आपको बेस में मिलता हूँ। तो गाइस ये देखो, यहाँ पे एक बंदा है। भाई मेरे को लगा कि ना मैंने रिकॉर्डिंग स्टॉप कर रखी है, बट ना। मैंने मार दिया। तो देखो, तुम्हें भी देखा था, मेरे को भी देखा है। इधर है 2 बंदे, 3 बंदे। ओके ओके ओके। देखो अभी मैं लड़ नहीं सकता हूँ। देखो अभी मैं लड़ूंगा नहीं, क्योंकि हम पे अभी इतना रिसोर्स नहीं है, और इतना रिसोर्स वेस्ट ना चले जाए। ओ दो भाई, माइनिंग एरिया तक बना रखा इधर लोगों ने। वड्डू हैक चलते हैं। अरे तो गाइस मैं इनको लालच दे रहा हूँ ताकि ये मेरे पास आए और मैं इनको मार पाऊँ। भाई यहाँ पे इसने ना बहुत दूर तक माइनिंग की है। जो भी ये बंदा था बहुत नीचे तक गया है, और फिर इसने टावर अप कर लिया, क्योंकि आगे ये गया नहीं। तो हम भी निकलते हैं। ओ आयरन। भाई हाउ इज दिस पॉसिबल? आयरन फ्री का। भाई पीई में तो ऐसा होता नहीं है। चलते हैं। आए कहाँ से हम? डोंट से मैं खो गया हूँ बस। अब यहीं से ऊपर जाना पड़ेगा गाइस। आई हैव फॉरगॉटन माय या थोड़ा सा। तो मैं तो क्या इसमें मैं अपने हाथ में टॉर्च भी पकड़ सकता हूँ गाइस? ये मेरी स्किन नहीं है, ठीक है ना गाइस? जिससे भी ये स्किन देख रहे हो ना भाई, ये मेरी स्किन नहीं है। क्योंकि मेरी ना इस लाइव बोर्ड में ऐसा क्या होता है, इसमें हमारी स्किन ही नहीं दिखती। ऐसा क्यों होता है? आई डोंट। सही माइंड कर रहा हूँ तो ओके।
तो ऐसे ही करके ऊपर जाना है। एक दो प्लेयर्स को भी मार ही देंगे। यहाँ से शायद से रुको, मैं ये है मेरी स्किन, मैं अपनी ब्राइटनेस बढ़ा के आता हूँ। तो भाई अभी मैं यहाँ से ऊपर जा ही रहा था, पर मेरे को यहाँ पे ना थोड़ा सा आयरन मिल जाता है, तो मैंने अभी स्मेल्टिंग पे लगा रखा है। ज़्यादा नहीं मिलता है यहाँ से, और यहाँ से मिलता है ये गाइस। और देखो, तुम्हें लग रहा होगा मैंने क्रिएटिव से, कुछ लोगों को लग सकता है, सभी को नहीं लगता कि मैंने क्रिएटिव से लिया होगा, बट ना वो SMP doesn't allow you to use creative। तो भी मेरा बस मेन गोल ये है कि मैं अपना एक सीक्रेट बेस बनाऊँ। सीक्रेट बेस यानी कि जैसे तुम मान लो कि मतलब जैसे हमको कोई मारता है, क्योंकि बहुत स्कैम होते हैं। ओह बंदा है, बंदा पास में ही है। ओके, वांट टू बी केयरफुल। ओके, इस SMP में ना भाई हमें सबसे पहला रूल होता है डोंट ट्रस्ट एनीवन। मेरी क्राफ्टिंग टेबल का है, इसमें स्किन भी बहुत बेकार से दिखती है। देखो कितनी गंदी गंदी स्किन। इसमें लाइव बोर्ड में यही अच्छा नहीं होता है। मैं एक स्वॉर्ड बना लेता हूँ, एक पिकैक्स बना लेता हूँ। स्वॉर्ड तो अभी मैं यूज़ नहीं कर सकता, अभी करूँगा नहीं मतलब। तो यहाँ से अपन निकलते हैं गाइस, हमारे पास में ही है वो बंदा घूम रहा है। ओह यहाँ पे भी है। तुमको देखो, हमें कोई रिस्क नहीं लेना चाहिए, है ना। मेरे पास में इतने सारे, ये देखो भाई, ये 2 बंदे हैं। अब टूट गई, नहीं पे आई। तुम्हें डायमंड सेट के साथ मिल सकता है। तो ये गियर चांस अगर मेरे साथ अभी हुआ तो ओके। सीधा ऊपर ओके, यहाँ से ऊपर कोई रास्ता आ चुका है। हमको टॉर्च भी ओके आ गए। भाई इसमें ये बहुत लैग है। चलो मैं ऊपर मिलता हूँ आपको। तो भाई मैं इधर आया, ऊपर देखो, अभी अभी आया, अभी अभी यहीं पर है। और यहाँ मेरे को मिलता है एक और। मैं थिंक मैं इधर आ चुका हूँ। मैं इतना धीरे की बात कर रहा हूँ, इधर तो कोई डरने की ज़रूरत ही नहीं। या आई हैव थिंग्स मेरे को नहीं पसंद मारना किसी भी जानवर को, बट भाई इस जगह में तुम्हें सब करना पड़ेगा। तुम्हें एक छोटी सी छोटी चीज़ तक चलनी होगी। चेस्ट हमें रख देते हैं। पूरा लूटेड है, मतलब मेरे पे जो सामान है ना पूरा लूटेड है। थोड़ा सा ही मैंने करा है भाई। इधर घर थे पता है, मैं जहाँ तक मेरे घर, ये तो शिप रैक है। तो मैं आपको ना अच्छी जगह में मिलता हूँ, तब तक अभी तो ये जो मेगा पोर्टल में सोचूँ इसमें चलता है। तो या
What the luck was that? ये looted हो गया। निकलते हैं। भाई प्लैंक्स की ना कोई कमी नहीं हो रखी है। इसमें ये वो बनाने की ट्राई कर रहा होगा। यहाँ पे ना एक बड़ा सा पेड़ है, बहुत बड़ा पेड़, वहाँ चलता है। मतलब बहुत बड़ा पेड़ बना है, वो बहुत बड़ा पेड़ नहीं है। ये देखो, इधर जहाँ पे भी तुम जाओगे ना सबके बेसेस लूटेड होंगे। ये देखो लूटेड है सब। मैं बताऊँ, सही बता रहा हूँ, मैं इधर बस ना घूम रहा हूँ। मेरे को यहाँ मिला था तो मेरे को ये भी नहीं पता है कि मैंने वीडियो क्यों स्टार्ट किया। मैं कुछ कर नहीं रहा हूँ, मैं बस घूम रहा हूँ और तुम्हें दिखा रहा हूँ। वही मैं बस ये कहूँगा, तुम भी इधर जाओ आओ। मतलब ओ, ये मेरे को जगह याद है गाइस, मैंने ना तब वीडियो नहीं बनाई थी। इधर मेरे को सबसे पहले मारा गया था, यहाँ नहीं मारा गया था, इधर आगे ना एक चेस्ट थी, मैं उधर देख रहा था। इधर मारा था, इधर ही कहीं पास नहीं। अरे मेरे को तब पता चला था कि इधर दोस्ती बतानी है, इसलिए मैंने अभी उस बंदे को भी मारा था जो हमको सबसे पहले मारा था वीडियो की स्टार्टिंग में। मैं बहुत धीरे बोल रहा हूँ, पता है, धीरे ही बोलना पड़ता है इधर। ओह व्हाट्स अ बेस, व्हाट्स अ बेस, व्हाट अ बेस। प्लीज डोंट से दैट इट इज लूटेड, ओके। What the base is this? नहाने के लिए। ओह एनीथिंग भाई, ये खुद ही वो है, इसको हमें दे देते हैं। इसमें नहीं, ये स्मोकर भी ले लेते हैं। सॉरी ब्रो, अगर तुम वीडियो देख रहे हो तो मैं बस ये बोलूँगा भाई, इस सर्वर में आओ। लाइव बोट नाम की है, ये असेंबली सर्वर है, इसमें आओ, बहुत मज़ा आता है। इसमें ये नहीं है, इसमें बहुत सारे गेम्स हैं, तो प्लीज़ आओ और इस SMP को खेलो, मेरे को बहुत पसंद है। मैंने मतलब सबसे पहले जब मेरा ये मैंने लॉगिन किया था ना, मैंने यही SMP खेली थी, लिटरल में मज़ा। तो भाई चलो अभी के लिए इतना ही है, मैं बस ऐसे ही घूम रहा हूँ। तुम्हें भी कोई पसंद नहीं आ रहा होगा तो मैं बाद से कोई और PvP करूँगा। PvP तो मैं क्यूब कुछ क्राफ्ट है SMP नाम सर्वर, उसमें करूँगा। तो अभी के लिए इतना ही है, तो अभी के लिए बाय बाय। एक बाय बाय नोट्स, यहाँ पे एक और घर है, माउंटेन हाउस। तो चलिए गाइस, अभी के लिए बाय बाय।